अस्सलामुअलैकुम मेरे प्यारे प्यारे व्यूवर्स, क्या हाल चाल है आपको बाज़ार से फ़ेस वाश मंगवाने की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है। और ना आजकल यंग बच्चियों के पास इतना टाइम होता है कि वो घर की होम रेमेडीज़ जो हैं वो सारी बनाएं और मिक्सचर बनाएं और यूज़ करें। ये आपकी मुश्किल को मैंने आसान कर दिया है। और ये जितनी आपकी होम रेमेडीज़ चीज़ें हैं मुंह पे लगाने वाली, वो सारी मैंने इसके अंदर डाली हैं। और होममेड साबुन बनाया है, बहुत ही अच्छा साबुन बनाया है। होममेड सोप बनाया मैंने, और इसको आपने ज़रूर यूज़ करना है। ये मैंने पहले बनाया था गोल शेप में, फिर मैंने ये मोल मंगवाया अभी ऑनलाइन मैंने, तो इसमें ज़रा थोड़ा सा डलता भी ज़रा कम मटेरियल है। ये पहले बहुत बड़ा बड़ा मैंने बना दिया है, लेकिन ये ज़रा गोल में थे, अब मैंने ये स्क्वायर में मंगवाए हैं, तो इसमें ज़रा छोटा साबुन भी बनेगा ना। तो ये बहुत ही अच्छा साबुन है, बहुत ही इस्तेमाल वाला करने वाला है, और बच्चों को बड़ा सूट किया। और इसमें बहुत सारी चीज़ें है। ये पिंक जो पाउडर है ना, ये पहले हल्दी है, फिर वो ग्रीन टी है, एक तरफ कॉफ़ी है। ये पिंक वाले में है सारा फूलों की पत्तियां हैं, अनार के फूल हैं, माल्टे के छिलके हैं, चुकंदर के छिलके हैं, सूखा खुश्क पाउडर है। और जो ग्रीन है उसमें है मलेठी पाउडर है, नीम है, बेरी के पत्ते हैं, मोरंगा है जो आजकल बहुत चल रहा है, स्वांजना है, फिर ये एलोवेरा है, रोगने बादाम है, और ये पेयर्स के साबुन है, जो ज़रा साबुन जैसे आपको पता है सोप बनाने के लिए। ये मैंने पानी नीचे डाल के, डबल बॉयलर आपने इसको बनाना है, नीचे पानी डाल के फिर इसके ऊपर मैंने एक मोल में वो उसको पेयर्स को मेल्ट करने रखा है। और ये इसमें मैंने सारी वो चीज़ें डाल के होम रेमेडीज़ जो है बनाने के लिए, उसमें मैंने सारी चीज़ें जो घर की हैं वो इसके अंदर डाला है। राइस पाउडर है, मसूर की दाल है, कॉफ़ी है, नारियल का तेल, हल्दी, ग्रीन टी, तो राइस पाउडर, सारा कुछ इसमें है। आपको एक सोप में आपको सारा कुछ मिल जाएगा। बच्चियों के पास आजकल कहाँ टाइम होता है बेसन बनाए। ये मैंने सारे फूलों की पत्तियाँ खुश्क की हैं घर में, जैसे अंदर छाँव में खुश्क करते हैं। अनार के छिलके हैं, और माल्टे के छिलके हैं, चुकंदर बीट रूट के छिलके हैं, वो सारा मटेरियल मैंने इस पाउडर को, पहले उनको हमने अच्छी तरह ग्राइंड कर लिया, पाउडर शेप में फॉर्म में कर लिया, फिर उनको हमने पका लिया। एलोवेरा फ्रेश मैंने अपने घर से तोड़ के डाला है इसके अंदर। फिर पेयर्स साबुन है, इसेंस है इसके अंदर खुशबू के लिए। पेयर्स जो है साबुन वो भी बहुत अच्छे वाला है, तो वो भी बहुत अच्छा है उसके अंदर आपको खुशबू के लिए भी। और जैसे इसको आप हल्का हल्का मुंह पे थोड़ा सा मसाज करेंगे और मुंह पे मलेंगे। जैसे बाहर से बच्चियां आएँ कॉलेज यूनिवर्सिटी से, और घर में माएँ भी हैं काम करके, तो नहीं बनाने का टाइम कि अब क्या कहाँ बंदा मिक्सचर बनाए, तो इनको आप साबुन को थोड़ा सा मसाज कर लें और मुंह पे लगा लें, तो इंशाल्लाह ताला बहुत अच्छा और क्लियर आपका फेस हो जाएगा। आजकल जैसे पिंपल्स हैं, धूल मट्टी से बहुत बन जाते हैं, तो ये इसके मुंह को क्लीन करते हैं। ये मैंने मोल ले लिए थे घर में, स्टील के बाउल छोटे छोटे पड़े थे, तो ये मैंने ऐसे शेप तो आपने पहले देखी है, तो इनको मैं इसमें डाल के तो फ्रिज में रख दूँगी। ये 4-5 घंटे रख लें, तो उसके बाद ये देखें इतने सारे ये सोप बन गए। ये मेरी बेटी यूनिवर्सिटी पढ़ती है, कॉलेज में है, तो उनकी फ्रेंड्स ने मंगवाए हैं। पहले मैंने घर में बनाए थे आम इस्तेमाल के लिए, लेकिन उनको बहुत अच्छे लगे हैं, तो फिर उन बच्चियों ने भी कहा कि हमें भी चाहिए, तो फिर इसलिए मैंने ये काफ़ी सारे बनाए हैं। तो ये देखें बहुत ही अच्छा सोप है, आप ज़रूर ट्राई करें और ज़रूर बनाने की कोशिश करें। बहुत इजी है, कोई इसमें मसला नहीं है। थोड़ा सा टाइम चाहिए, तो अपनी स्किन के लिए और अपने लिए तो बंदे को थोड़ा सा टाइम निकालना चाहिए। और अगर आप इस पॉइंट पे मेरे चैनल पे नए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दें। वीडियो पसंद आए तो इसको लाइक भी कीजिए, और ये वीडियो तो ज़रूर आप अपने फ्रेंड्स और रिलेटिव्स के साथ शेयर कीजिएगा। ये बहुत फ़ायदेमंद है यंग बच्चियों के लिए, और होम जो हाउस वाइफ हैं उनके लिए भी। तो आपने ये ज़रूर सबके साथ शेयर करना है। जो नेकी करेंगे उसका आपको अजर मिलेगा, और आपने मुझे भी दुआओं में याद रखना है। और मिलते हैं अगले। अस्सलाम वालेकुम।